हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा फ्रेंड, ये वाला जो आप देख रहे हैं ऑल्टरनेटर बेल्ट, ये हमारा जो चिक चिक आवाज़ आती है फ्रेंड, उसी का कारण यही है। अगर आपकी गाड़ी में ऑल्टरनेटर बेल्ट लूज़ है फ्रेंड, तो भी आपकी गाड़ी में बेल्ट से चिक चिक आवाज़ आएगी। ठीक है, तो फिलहाल आज की इस वीडियो में फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग ऑल्टरनेटर बेल्ट को लूज़ या फिर टाइट कर सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए फ्रेंड आपको कितना नंबर वाला रेंच चाहिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए फ्रेंड, मेरे पास 12-13 वाला रेंच है। ठीक है, ऑल्टरनेटर बेल्ट को लूज़ करने के लिए आपको 12-13 नंबर वाला रेंच चाहिए दोनों। पहले आपको करना क्या है फ्रेंड, ऑल्टरनेटर बेल्ट का ये वाला आप बोल्ट देख रहे हैं, पहले इन दोनों बोल्ट को लूज़ करना है ऐसे। और फ्रेंड अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप लोग इसको टाइट करेंगे। आप ये वाला जो बोल्ट देख रहे हैं, या इस बोल्ट को आपको लूज़ करना है। या देखिए अभी ये वाला जो बेल्ट है फ्रेंड, ये टाइट है। ठीक है, या देखिए ये पूरा टाइट है। ठीक है, अभी मैं आपको इसको लूज़ करके दिखाऊंगा। इसको आपको ऐसे घुमाना है, और इसको फ्रेंड लूज़ करने के लिए आपको यहाँ देखिए 12 नंबर वाला रेंच चाहिए। ये 12 नंबर वाला रेंच है। इसको आपको ऐसे करना है, ऐसे करने से फ्रेंड ये बेल्ट लूज़ होगी। ठीक है, अभी ये बेल्ट लूज़ हो रहा है। यह देखिए ये लूज़ हो गया है। थोड़ा और लूज़ करके मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, यह देखिए ये लूज़ हो गया है। और आपको करना क्या है फ्रेंड, जब आप इसको लूज़ करेंगे तब ये वाला जो आप दोनों बोल्ट देख रहे हैं, यह और यह एक, इन दोनों बोल्ट को लूज़ करना है। लूज़ करने के लिए आपको 12 नंबर वाला रेंच चाहिए। ऐसे इसको ऐसे घुमाने से फ्रेंड ये लूज़ होगी। ठीक है, और ऐसे घुमाने से ये टाइट होगी। जब आप इसको एडजस्ट कर लेंगे, एडजस्ट करने के बाद इन दोनों बोल्ट को टाइट करना है। ठीक है, यह देखिए अभी मैं बेल्ट को थोड़ा टाइट कर रहा हूँ। टाइट करने के लिए आपको ऐसे घुमाना है। ठीक है, तो अभी बेल्ट टाइट हो गया है। टाइट होने के बाद आपको इन दोनों बोल्ट को टाइट करना है। ठीक है, तो अभी ये टाइट हो गया है। अगर आपकी गाड़ी में फ्रेंड चिक चिक आवाज़ आ रहा है बेल्ट की, तो आप लोग पहले इसको चेक करिए कि आपकी गाड़ी में बेल्ट लूज़ है या टाइट है। ठीक है, तो जैसा मैंने आपको बताया ऐसा ही आप लोग इसको टाइट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि ऑल्टरनेटर बेल्ट को कैसे टाइट करते हैं।